इस मंदिर का चौथा स्तंभ टूटा तो दुनिया खत्म हो जाएगी। जी हाँ, ये केदारेश्वर गुफा मंदिर है और ये महाराष्ट्र के हरिश्चंद्रगढ़ के पास स्थित है। मंदिर के अंदर एक विशाल शिवलिंग है और गुफा एक स्तंभ पर खड़ी है। पौराणिक कथाओं के अनुसार कहा जाता है कि मंदिर में 4 स्तंभ थे जो 4 युगों का प्रतिनिधित्व करते थे। वर्तमान में इसमें एक स्तंभ है जो कलयुग का प्रतिनिधित्व करता है। अगर ये स्तंभ गिर गया तो दुनिया खत्म हो जाएगी।